अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊँगा जी कि अगर आप मोबाइल का स्पीकर चेंज कर रहे हैं और आपको नहीं पता चल रहा कि इसका स्पीकर ये ख़राब है या ठीक है या मोबाइल के आईसी का मसला है, तो हम कैसे पता चलेगा हमें। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वह तो आसानी पहुँच सके। चलते हैं वीडियो की तरफ। आज मेरे पास मौजूद है जी ये दो स्पीकर है और एक ख़राब है और एक ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा इसका स्पीकर ठीक है और कौन सा ख़राब है। यार मैंने पहले बहुत वीडियो बनाई है यार, आप उन पे जाके वीडियो मेरी मुकम्मल देखा करें भाई, आपको सब चीज़ों की समझ आ जाए कि आप कैसे काम करते हैं। और मेरा एक और चैनल है हाई फ़ोन प्रो जी, नेट पे आप सर्च करना और इस चैनल को भी भाई लाजमी सब्सक्राइब करें। जितने मेरे व्यूवर्स हैं देखने वाले यार, आपसे गुजारिश है कि हमारे ये चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सपोर्ट आपकी है यार, आप सपोर्ट फुल करें हमें, ठीक है, क्योंकि आपकी सपोर्ट के बगैर हम कुछ भी नहीं है यार। आप सपोर्ट करेंगे तो हम इंशाल्लाह जैसी वीडियो कहेंगे हम वैसी बनाते जाते हैं, जैसी आप बोलते हैं। हम आपके कमेंटों के ऊपर हैं यार, अगर आप हमें कुछ कमेंट करेंगे तो हम उसके ऊपर रिएक्शन ना करें तो यार फिर ही है ना। अगर आप कमेंट ही नहीं करते तो हम कैसे वीडियो बनाएं, यही बात है। आप कमेंट लाजमी क्या करें यार वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। अब हम चलते हैं जी वीडियो की तरफ। ये देख सकते हैं एक मेरे पास बैटरी मौजूद है और दो स्पीकर मौजूद है और मैं आपको चेक करवाऊँगा कि ये रियल में पता चलता है बैटरी से कि स्पीकर ख़राब है या सही। अब मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये एक सही स्पीकर है जी और एक ख़राब है। ये बैटरी के प्लस वाला निशान है और ये माइनस वाला। जो प्लस वाला निशान है वो आपने जो लाल तार है वो प्लस वाली, वो प्लस वाले पे, और जो माइनस वाली है वो माइनस वाले पे, ब्लैक माइनस की है। ये आपने जो प्लस वाला है ना निशान, उसके ऊपर रेड तार लगानी है और जो माइनस वाला है उसमें ब्लैक तार। ये स्पीकर देख सकते हैं, आवाज़ वगैरह नहीं आ रही। ठीक है, ये स्पीकर हमारा ख़राब है। अब मैं आपको दूसरा चेक करवाता हूँ जो बिल्कुल ठीक है हमारा स्पीकर। रोक के रख बस। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं जी, ये हमारा स्पीकर बिल्कुल ओके है। ये आपको आवाज़ आ रही होगी, थोड़ी थोड़ी आवाज़ आएगी आपको, मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये सही है, सही नज़र आ रहा है। ये आप देख सकते हैं जी, ये जैसे हम वायर लगाएंगे तो हमें आवाज़ आ जाएगी। आप वायर लगा के खुद भी चेक कर सकते हैं। ये देख सकते हैं हल्की हल्की आवाज़ आती है जैसे, ये देख सकते हैं, ये आपको आवाज़ थोड़ी थोड़ी आ रही होगी, ये देख सकते हैं। इससे हमें पता चल जाता है कि हमारा कौन सा स्पीकर ख़राब है और कौन सा ठीक है। इस तरीके से आप बैटरी के साथ चेक करके स्पीकर चेक कर सकते हैं और टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से चलाकर आप चेक कर सकते हैं। कोई भी स्पीकर हो, एंड्रॉयड का हो, आप दो जंपर करके एक माइनस और एक प्लस वाले पे लगाकर चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई होगी। ऐसी वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वो आप तक आसानी पहुँच सके, ठीक है जी। अल्लाह हाफिज़।